अथू नहीं भाई, छींकते कैसे हो तुम? अच्छी अच्छी ऐसे ना भाई, आंखें खोल के यार, छी अच्छी मेरे से करा भी नहीं जा रहा। क्यों नहीं कर सकते गाइस? क्योंकि यार हमारी बॉडी के रिफ्लेक्सेस ऐसे बन रखे हैं कि गाइस स्नीज से होने वाले प्रेशर को आंखों पे नहीं पड़ने देना, इसलिए प्रेशर ना हो, इसलिए आंखें बंद हो जाती हैं छींक होते हुए, स्नीज होते हुए। और इरिटेशन से भी हम ज्यादा, जैसे हम अगर खोल के छींकेंगे तो कोई बूंद बाय चांस आंख में ना चली जाए। भाई रिफ्लेक्सेस तगड़े होते हैं भाई, ह्यूमन बॉडी है ये भाई।